सब्सक्राइब कीजिए इंडियन स्वाद चैनल को और बेल आइकन को दबाइए नए नए रेसिपी सबसे पहले देखने के लिए। नमस्ते दोस्तों, इंडियन स्वाद में आपका स्वागत है। आज हम दही वड़े बनाने वाले हैं। देखो उसको किस तरीके से बनाने हैं। देखो इसमें मैंने 1 कटोरी मूंग की दाल ली है और आधी कटोरी उड़द की दाल ली है। मैंने इसको 8 घंटे 1 कटोरी मूंग की दाल है, आधी कटोरी उड़द दाल है। इसको मैंने 8 घंटे के लिए पानी में अच्छे से सोख करके रखा था। अभी मैं इसका पानी निकाल लिया है। अभी हम इसको पीस लेते हैं। देखो ये बनके रेडी है। अभी मैं इसको एक बाउल में निकाल लेती हूँ। देखो ये बैटर ऐसे बनाना है। अभी आपको क्या करना है, इसमें थोड़ा सा खाने का सोडा मिलाना है, छोटा चम्मच, और इसको इस तरीके से करना है ताकि हमारे जो वड़े हैं वो एकदम सॉफ्ट हो। इसको 2-3 मिनट के लिए ऐसे ही करना है, या फिर आप हाथों से भी कर सकते हो। ये इसलिए करना है क्योंकि आपके जो वड़े हैं एकदम सॉफ्ट होंगे और एक ही साइड से हिलाना है। अभी मैं इसमें थोड़ा सा नमक डाल देती हूँ, ज़्यादा नहीं, क्योंकि बाद में भी हमें इसमें ऐड करना होता है। 2-3 मिनट बाद अभी मैं इसको 10 या फिर 15 मिनट के लिए इसको ऐसे ही रख देती हूँ। ढक के रखना है 10-15 मिनट के लिए। चलो अभी हमें एक एक वड़े डालने हैं। गैस हमें तेज चलाना है। देखो ये अभी हो चुके हैं। मैं इनको एक प्लेट में निकाल लेती हूँ। अपने जो बाकी बचे हुए वड़े वो भी मैं डाल देती हूँ अभी। देखो वड़े हो चुके हैं हमारे रेडी। अभी मैं इस पानी में डाल देती हूँ उनको। ये ठंडा पानी नहीं है, ये गुनगुना पानी है। इसमें मैं अभी थोड़ा नमक डाल देती हूँ। उसके बाद चुटकी भर हींग डाल देती हूँ। ये जो वड़े हैं ये 15 मिनट के लिए मैं इसमें डाल देती हूँ। 10 या 15 मिनट के लिए ऐसे ही रखना है हमें। चलो तब तक हम दही अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। इसमें मैं अभी 2 स्पून शुगर डाल रही हूँ। देखो ये मिक्स हो चुकी है। मैं इसको साइड में रख देती हूँ। अभी 15 मिनट हो चुके हैं। अभी मैं इसको चेक कर लेती हूँ। चलो अच्छे से सोख हो चुका है। अभी मैं इनका पानी निकाल लेती हूँ। ऐसे दबाने हैं और इनका पानी निकाल लेना है। देखो इन सब का मैंने पानी निकाल लिया है। अभी देखो वड़े रख लिए। फर्स्ट हमें इस पे दही डालनी है, बहुत ज्यादा। उसके बाद ये भुना हुआ जीरा है, लाल मिर्च पाउडर, काला नमक, चाट मसाला। दही वड़े बनके रेडी है। आप इसको जरूर ट्राई कीजिए, आपको अच्छा लगेगा। आपको अगर कुछ भी सुझाव देना है तो कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। धन्यवाद।